बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सब अल्लाह के करम से ठीक होंगे जी। तो वेलकम करता हूँ वीडियो में जी। तो दोस्तों, जिन लोगों को खांसी के झटके लगते हैं सिर्फ 2 दिन में ख़त्म जी, तो बिल्कुल ठीक आपने पढ़ा। और इस वीडियो में बताऊँगा कि अगर आपको खांसी है, नहीं है, पुरानी है, जो भी है, इसके बारे में आज डिस्कस करेंगे। तो चलिए जी, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि नई वीडियो जो भी मैं अपलोड करूं आपको सबसे पहले मिल सके। और चलिए जी, वीडियो को स्टार्ट करते हैं जी। तो दोस्तों, खांसी जान ना छोड़ रही हो तो एक सफ़ेद नमक की, मतलब कि आप समझ रहे हैं, घर में जो रेगुलर नमक यूज़ होता है, सफ़ेद नमक की छोटी सी डेली लेकर इसे चूल्हे पर रख दें जब तक वो सुर्ख अंगारे की तरह हो जाए। तो आधा गिलास पानी लेके उसमें इससे मिक्स कर लें और इस टोटके को अब मिक्स करके इसे पिएं। और इस टोटके को आपने 1-2 दिन सुबह शाम इस्तेमाल करना है रेगुलरली। आपके घर में जो नमक इस्तेमाल होता है वाइट, और उसकी जो होगी उसे गर्म करके, मतलब कि चूल्हे पे उसे ग्लास में रख लेना और उसे अच्छी तरह से मिक्स करके subscribe आपने button and सुबह turn on the शाम, bell. दिन को, दोपहर को आपने 2 दिन लगातार ये काम करना है। इंशाल्लाह आपकी खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और नज़र ही नहीं आएगी। मिलते हैं जी अगली वीडियो में।